दोस्तों किया कैरेंस के अगर आप ओनर हैं तो आपके लिए गुड न्यूज़ है। हमने इंट्रोड्यूस किया है न्यू कंप्लीटली फर्स्ट टाइम किया कैरेंस के ओरिजिनल इक्विपमेंट टाइप ऑफ एम्बियंट लाइट, जो कि है पैनल टू पैनल रिप्लेसमेंट वाले। आप देख सकते हैं रेगुलर K4 एम्बियंट लाइट आपने बहुत सारी गाड़ियों में देखा है, मेरे भी वीडियोस में आपने देखा है बस, बट ये जो है दिस इज़ इक्विपमेंट चेंज, यानी डैशबोर्ड, डोर पैनल्स ये सभी चेंज होंगे और इसमें आप 200 से ज़्यादा कलर पैटर्न्स RGB स्टाइल में भी चेंज कर सकते हो। सो इसमें यू विल गेट लॉट ऑफ मोर ऑप्शंस टू चेंज कलर्स। इसमें आप बॉटल होल्डर और हैंडल्स इन सब में भी यू विल गेट एम्बियंट लाइट। सो यू कैन ट्राई दिस न्यू टाइप ऑफ एम्बियंट लाइट इन कैरेंस। आपकी गाड़ी में इतनी प्रीमियमनेस बढ़ेगी कि यू विल फील एंड यू विल enjoy a lot the interior of your Kia Carens. This is app controlled and voice controlled too, friends.